to my another vlog. So today I am going to Bhutan after so long that it's been like 2 years that I haven't visited Bhutan. It's very nearby. It's only 2.5 hours drive, I guess. I thought of vlogging today because I want to be active on YouTube. So I will show you around the Bhutan. Bhutan border was closed for like so long due to lockdown, due to Corona. So we'll go today. Finally I'm going today and I will show you all Bhutan around with me. So let's go. So this is me trying to show myself, trying to vlog myself क्योंकि कोई खींच के देने वाला नहीं है तो मुझे अपने आप को खींचना पड़ता है अकेले. एंड उस दिन वेदर काफ़ी अच्छा था, ड्रिजलिंग हो रहा था, काफ़ी अच्छा था लॉन्ग ड्राइव में जाने के लिए वेदर. एंड गेस व्हाट, माय फेवरेट, दिस इज़ ड्राइड बिटर नट विच इज़ माय फेवरेट. ये मेरा फेवरेट है वाइल ट्रैवलिंग. देखो मैं कैसे खा रही हूँ. इट्स वेरी गुड वाइल ट्रैवलिंग, लाइक लॉन्ग जर्नी में जाने के लिए. इंस्टेड ऑफ च्यूइंग गम, मुझे ये च्यू करना बहुत अच्छा लगता है. मेरी मॉम और मैं देखो कैसे खा रहे पान. As you can see, only 1 hour and 13 minutes ही बचा हुआ है हमें भूटान पहुंचने के लिए. उतना ही टाइम लगता है क्योंकि ये वाला बहुत सामने है. ये गेलेम्पुंग है जो मतलब चिरांग के साइड से जाना पड़ता है एंड इट्स वेरी नियर फ्रॉम कोकराझार. तो अभी चलते हैं. वेदर काफ़ी ख़राब हो चुका है, बहुत ज़ोर से बारिश हो रही है. माय गॉड. हम गेलेम्पुंग कुछ देर में पहुंचने वाले थे बट उसके आगे का रास्ता बहुत ही ख़राब था. लाइक लिटरली आप देख सकते हैं मैं कैसे शेक कर रही हूँ. बहुत ही गंदा रास्ता था. अगर कोई जाने के लिए सोच रहा है तो फिर अपने रिस्क पे जाइए. और अभी रेनी सीजन चल रहा है और उस दिन बहुत बारिश हो रही थी तो फिर हमें कुछ भी नहीं दिख रहा था. हम बस चल ही जा रहे थे. सो जैसे तैसे हम पहुंच गए भूटान के गेट पे. दिस प्लेस इज़ कॉल्ड दाटकारी विच इज़ भूटान बॉर्डर. तो अभी हम लाइन पे खड़े हैं अब भूटान के अंदर घुसने के लिए. और ये मैंने अपना पासपोर्ट कैरी किया है और मम्मी ने अपना वोटर आईडी कार्ड. इसके बिना हम अंदर नहीं जा सकते. इसके बिना वी वोंट गेट द पास विजिटर कार्ड. Without this visitor card, we cannot enter inside Bhutan. अभी हम लोग भूटान के अंदर पहुंच गए हैं. मुझे विजिटिंग कार्ड मिल चुका है. वो लोग
हमारा पासपोर्ट ले लेते हैं, हमारा आईडी कार्ड ले लेते हैं, एंड देन दे गिव दिस टू अस. While returning back, we have to return this and we will get back the ID cards. So अब हम जा रहे हैं. Let me show you the view. भूटान आते हैं आपको ऐसे फ्लैग्स देखने मिल जाएंगे जो कि उनका ट्रेडिशन है. और मुझे भूटान का एक चीज़ बहुत अच्छा लगता है, उनकी बिल्डिंग्स. I love their buildings. It's so pretty. It looks so aesthetic. सो मैं अभी आपको दिखाऊंगी मैं किस काम से भूटान आई थी, क्या करने के लिए. ये इनका मार्केट है और मैं इस मार्केट पे बाज़ार करने आई हूँ. येस, यू हैव हर्ड इट राइट, मैं बाज़ार करने आई हूँ क्योंकि यहाँ पे भूटान में फ्रेश ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स मिलते हैं जो कि हमारे उधर मिलते हैं लेकिन उतने ख़ास नहीं मिलते. यहाँ वाले अच्छे मिलते हैं, इसीलिए मैं आई हूँ लेने के लिए. और मेरे मम्मी और पापा तो बहुत एक्साइटेड है, झोले लेकर आए हैं, पूरा भर के जाएंगे. एज यू कैन सी, आप देख सकते हैं, इट्स वेरी फ्रेश. Spring onions pula nanggo. Spring onions. Lah, habit hygiene naman. ऑलमोस्ट हाफ एन आवर्स के बाद हमारा शॉपिंग ख़त्म हुआ और अब देख सकते हैं हमारा झोला इतना भर चुका है और इतना भारी हो चुका है कि पापा और मुझे आधा आधा पकड़ना पड़ रहा है. अब हम खाना खाने के लिए जगह ढूंढ रहे हैं. भैया ने एक जगह सजेस्ट किया जो कि लामा रेजेंसी है. वहाँ पे खाना ठीक ठाक बोल सकते हैं आप. इतना ख़ास नहीं था, इतना स्पेशल नहीं था, जस्ट नॉर्मल. सो हम लोग पेट पूजा अपना भूख मिटाने के बाद फिर से शॉपिंग करने चले. और मैं भूटान जाऊँ और नूडल्स लेके ना आऊँ ऐसा हो नहीं सकता. मैं भूटान से ले गई थी ताकि मैं वहाँ से वाई वाई लेके आ पाऊँ. वाई वाई इज़ माई फेवरेट. नहीं भाई, क्रीम के क्रैकर्स ज़्यादा टेस्टी है ये. वो पहला ना वो this cracker, this is so tasty. This is cream cracker, this is so tasty. Let's take this tuna. Wait, tomato na mazan zaya. अभी हम जा रहे हैं पहाड़ के साइड में थोड़ा साइट सीइंग करने के लिए. सच ए ब्यूटीफुल होम.
शायद यहाँ पे लैंडस्लाइड हुआ था, इसलिए रास्ता थोड़ा ख़राब था। काफ़ी डर भी लग रहा था क्योंकि कुछ भी आर पार हुआ तो फिर हम सीधे नीचे जाएंगे, नीचे पहुँच के हम नहीं बचेंगे। तो हम यहाँ पहुँच गए। ये है भूटान का फेमस ब्रिज। ओ माय गॉड, चक्कर आ रहा है मेरे को। मेरे पापा मुझे बुला रहे हैं फ़ोटो खींचने के लिए। इट्स सो लाउड द वाटर, फीलिंग डिजी। इतना करंट है पानी में। ओ माय गॉड, चक्कर आ रहा है पानी देख के। मेरी मम्मी को बहुत डर लग रहा है। ये पानी सो ये ब्रिज so scary. Look at this. बहुत डर लग रहा है पानी को देख के। सो अभी यहाँ पे इस साइड का नज़ारा कुछ इस तरह है। पानी को देखने में बहुत चक्कर आता है। ठीक है, अब हम जाते हैं यहाँ से। So now we are finally going back. ये हम विजिटर कार्ड जो होता है वो रिटर्न करेंगे और वो लोग हमें वापस हमारा जो आईडी कार्ड है वो रिटर्न करेंगे।